मेरे प्यारे बच्चों, मैं हिंदी शिक्षक प्रशांत मिश्रा आप सभी को आपकी पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग 2 के पाठ 7 गिरिजा कुमार माथुर जी द्वारा रचित कविता छाया मत छूना को पढ़ेंगे। उसके पहले हम सभी कवि के जीवन पर प्रकाश डालते हैं। गिरिजा कुमार माथुर का जन्म सन 1918 में गुना मध्य प्रदेश में हुआ। प्रारंभिक शिक्षा झांसी उत्तर प्रदेश में ग्रहण करने के बाद उन्होंने एमए अंग्रेजी व एलएलबी की उपाधि लखनऊ से अर्जित की। शुरू में कुछ समय तक वकालत की, बाद में आकाशवाणी और दूरदर्शन में कार्यरत हुए। उनका निधन सन 1994 में हुआ। गिरिजा कुमार माथुर की प्रमुख रचनाएं नाश और निर्माण, धूप के धान, शिलापंख, चमकीले, भीतरी नदी की यात्रा, काव्य संग्रह, जन्म कैद, नाटक, नई कविता सीमाएं और संभावनाएं, नई कविता सीमाएं और संभावनाएं, आलोचना। नई कविता के कवि गिरिजा कुमार माथुर रोमानी मिजाज के कवि माने जाते हैं। वे विषय की मौलिकता के पक्षधर तो हैं, परंतु शिल्प की विलक्षणता को नज़रअंदाज करके नहीं। चित्र को अधिक स्पष्ट करने के लिए वे वातावरण के रंग को भरते हैं। वे मुक्त छंद में ध्वनि साम्य के प्रयोग के कारण तुक के बिना भी कविता में संगीतात्मकता संभव कर सके हैं। भाषा के 2 रंग उनकी कविताओं में मौजूद हैं। वे जहाँ रोमानी कविताओं में छोटी छोटी ध्वनि वाले बोलचाल के शब्दों का प्रयोग करते हैं, वहीं क्लासिक मिजाज की कविताओं में लंबी और गंभीर ध्वनि वाले शब्दों को तरजीह देते हैं। छाया मत छूना कविता के माध्यम से कवि यह कहना चाहता है कि जीवन में सुख और दुख दोनों की उपस्थिति है। विगत के सुख को याद कर वर्तमान के दुख को और गहरा करना तर्कसंगत नहीं है। कवि के शब्दों में इससे दुख दूना होता है। विगत की सुखद काल्पनिकता से चिपके रहकर वर्तमान से पलायन की अपेक्षा कठिन यथार्थ से रूबरू होना ही जीवन की प्राथमिकता होनी चाहिए। कविता अतीत की स्मृतियों को भूल वर्तमान का सामना कर भविष्य का वर्ण करने का संदेश देती है। वह यह बताती है कि जीवन के सत्य को छोड़कर उसकी छायाओं से भ्रमित रहना जीवन की कठोर वास्तविकता से दूर रहना है। कविता में रोमानी भावबोध की अभिव्यक्ति देखी जा सकती है। मेरे प्यारे बच्चों, आइए अब हम कविता को पढ़ते हैं। छाया मत छूना। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। जीवन में हैं सुरंग सुधियाँ सुहावनी, छवियों की चित्रगंध फैली मन भावनी। तन सुगंध शेष रही बीत गई यामिनी, कुंतक के फूलों की याद बनी चांदनी। भूली सी एक छुअन बनता हर जीवित क्षण। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। यह है या न यश है या न वैभव है, मान है न सरमाया। जितना ही दौड़ता तू उतना ही भरमाया।
प्रभुता का शरण बिंब केवल तृष्णा है। हर चंद्रिका में छिपी एक रात कृष्णा है। जो है यथार्थ कठिन उसका तू कर पूजन। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। दुविधा हत साहस है दिखता है पंथ नहीं। देह दुखी हो पर मन के दुख का अंत नहीं। दुख है न चांद खिला शरद रात आने पर। क्या हुआ जो खिला फूल रस बसंत जाने पर। जो न मिला भूल उसे कर तू भविष्य वरण। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। आइए हम ऊपर की पंक्तियों का भावार्थ जानें। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। जीवन में है सुरंग सुविधा सुधियाँ सुहावनी। छवियों की चित्रगंध फैली मन भावनी। तन सुगंध शेष रही बीत गई यामिनी। कुंतक के फूलों की याद बनी चांदनी। भूली सी एक छुअन बनता हर जीवित क्षण। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग 2 छाया मत छूना से लिया गया है, जिसके रचयिता महाकवि गिरजा कुमार माथुर जी हैं। प्रस्तुत पद में कवि ने पुराने दिनों के सुख को याद कर वर्तमान के दुख को और गहरा करना तर्क संगत नहीं है को बताते हुए कहता है कि क्या कहता है। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। हे मेरे मन तुम छाया को मत छूना। जीवन में है सुरंग सुधियाँ सुहावनी। हे मेरे मन तुम छाया को मत छूना। पुराने दिनों के सुख को याद कर दुविधा में मत पड़ना, अन्यथा दुखी परिस्थितियों में दुख और अधिक बढ़ जाएगा। फिर कह रहे हैं जीवन में है सुरंग सुधियाँ सुहावनी। जीवन में रंग बिरंगी सुहावनी यादें भी भरी हुई हैं। सुंदरता के सुखों की चित्रमयी गंधयुक्त यादें मन को लुभाने वाली प्रतीत होती हैं। छवियों के चित्रगंध फैली हैं मन भावनी। कह रहे हैं ना कि सुंदरता के सुखों की चित्रमयी गंधयुक्त यादें मन को लुभाने वाली प्रतीत होती हैं। फिर कह रहे हैं तन सुगंध शेष रही बीत गई यामिनी। तारों भरी चांदनी रात जा चुकी है, अब केवल उससे प्रभावित शरीर बाकी रह गया है। कुंतक के फूलों की याद बनी चांदनी। सुख के दिन बीत जाने के बाद अब उनकी याद मात्र रह गई है। चांदनी प्रेयसी के लंबे बालों में लगे सफ़ेद फूलों की याद दिखलाती है। हाँ, भूली सी एक छुअन बनता हर जीवन क्षण। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। जीवन का हर एक पल बीती हुई बातों की यादों को स्पर्श करता हुआ लग रहा है। कवि अपने मन को समझाता है कि हे मेरे मन तुम बीती हुई बातों को याद कर बीती हुई यादों को याद कर दुविधा में मत पड़ो, इससे तुम्हारा दुख और बढ़ जाएगा।